बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपकी खिदमत में ऐसा नुस्खा लेकर आया हूँ जो हर घर की ज़रूरत है। ये सिर्फ़ एक जड़ी बूटी पर मुश्तमिल है। ये नुस्खा ऐसे मरीज़ों के लिए है जिनको बलगम या रेशे ने हद से ज़्यादा तंग किया हो और इनका रेशा या बलगम जिस्म से खारिज ना होता हो। ऐसे मरीज़ किस अज़ियत में मुब्तला होते हैं वो सिर्फ वही महसूस कर सकता है जिसे बलगम या रेशे का मसला हो। अगर ऐसे मरीज़ों का बर वक्त इलाज ना करवाया जाए तो ये ऐसे में फेफड़ों के और दिमागी अमराज में मुब्तला हो जाते हैं। बिलखसूस एलर्जी वगैरह, खुशक दमा, सांस की तकलीफ़, फेफड़ों का सही तरह काम ना करना, ये इस किस्म के मरीज़ होते हैं जिनको बंद नज़ले की कैफियत पैदा हो जाती है, जिस्म से बलगम या रेशा खारिज नहीं हो पाता। ये नुस्खा जो मैं आज आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ वो एक कुदरती जड़ी बूटी है। आपने इस जड़ी बूटी को मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक इस्तेमाल करना है और अल्लाह के फजल से ये बलगम का मसला हल हो जाएगा। ये जड़ी बूटी इंशाल्लाह जिस्म की रग रग से रेशा निकाल कर बाहर फेंक देगी। ऐसे मरीज़ जिनको ख़ास तौर पर ये मौसम सरमा में रेशे या बलगम का ज़्यादा मसला होता हो, यानी इनका सर भारी रहता हो, सांस और खांसने में दुश्वारी होती हो, तो ऐसे मरीज़ों को चाहिए कि इस बूटी का बाकायदगी से इस्तेमाल करें। ये बूटी जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये बहुत आसानी से दस्तयाब हो जाती है। ये तकरीबन हर पंसार की दुकान से इंशाल्लाह मिल जाएगी। इस जड़ी बूटी को उर्दू में बांसा कहते हैं। इस जड़ी बूटी की दो किस्में हैं। एक किस्म ऐसी है कि जिस पर कांटे होते हैं, लेकिन इसमें आपने ये कांटों वाली जड़ी बूटी नहीं लेनी क्योंकि ये जड़ी बूटी बहुत तेज़ होती है। बल्कि आपने कोशिश करनी है कि पंसार की दुकान से बगैर कांटों वाली जड़ी बूटी लेनी है। ये पूरा पौधा बहुत से अमराज के लिए इस्तेमाल होता है। इस पौधे की बगैर कांटों वाली बूटी अमराज सीना के लिए बहुत मुफीद है। इसमें खुशक दमा हो, टीबी हो, बलगम खारिज ना होती हो, जिस्म की रग रग में रेशा जमा हो लेकिन निकल ना रहा हो, तो ये बूटी इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से ऐसी मर्ज से आपको शिफा बख्शेगी। बूटी की तासीर गर्म होती है। ये बूटी आपने कैसे इस्तेमाल करनी है और किस मकदार में इस्तेमाल करनी है आज मैं आपको बताता हूँ। ये आपने चाय वाला एक बड़ा चम्मच इस बूटी का लेना है और इसे 1 कप पानी में उबाल के इसे पुन लेना है और इसमें थोड़ा सा शहद मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो चीनी या मरीज़ के मजाज के मुताबिक थोड़ा सा नमक डाल लें। ये आपने मरीज़ को पिला देना है सुबह, दोपहर और शाम 1-1 कप। जिनको सीने में बहुत ज़्यादा मसला है उनको 3 कप पिला दें, लेकिन जिनको ज़्यादा मसला नहीं है उनको दिन में सिर्फ 1 कप ही बहुत है। अल्लाह के फजल से जिस्म की रग रग से रेशा निकाल देगी। इसमें जिन लोगों को खुश्क नज़ला हो, रेशा बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो या बलगम सूखी माइल हो, स्याही माइल हो या तकलीफ़ से खारिज होती हो, तो ऐसे मरीज़ों को आपने दिन में 3 बार इस बूटी वाला पानी पिला देना है। तो नाजरीन, ये थी मेरी आज की वीडियो। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, आगे शेयर करें और कमेंट्स भी कीजिएगा। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।